आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। अब पाकिस्तान के साथ न तिजारत होगी न बातचीत, नरेंद्र मोदी का बयान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ऑपरेशन सिंदूर को हिंदुस्तान का एक नया और रूप करार देते हुए कहा है कि हमारी बहनों का सिंदूर मिटाने वालों को मिट्टी में मिला दिया गया है और जो हिंदुस्तान का खून बहाते थे आज इन्हें खतरे का हिसाब चुकाना पड़ा है और हम अपने हद पर पूरा उतरे हैं और अब पाकिस्तान के साथ न तिजारत होगी न बातचीत। अगर बात होगी तो सिर्फ पीओके के बारे में होगी। मोदी जुमेरात को यहां मुनक़िदा जलसे आम से खिताब कर रहे थे। इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान ने वाजे कर दिया है कि हर दहशतगर्द हमले की पाकिस्तान को भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। ये कीमत पाकिस्तान की फ़ौज और मईशत अदा करेगी। इन्होंने कहा कि पाकिस्तान को हिंदुस्तान के हक़ का पानी नहीं मिलेगा। अब हिंदुस्तानियों के खून से खेलना पाकिस्तान को महंगा पड़ेगा। ये हिंदुस्तान का अज़्म है कि दुनिया की कोई ताकत इस अज़्म से इसे हटा नहीं सकती। इन्होंने कहा कि विकसित भारत की तामीर के लिए सिक्योरिटी और खुशहाली दोनों ज़रूरी है। ये तभी मुमकिन होगा जब हिंदुस्तान का कोना कोना मजबूत होगा। आज का प्रोग्राम हिंदुस्तान की तेज़ तरक्की की एक मिसाल है। इन्होंने कहा कि दहशतगर्दों ने मजहब पूछ कर हमारी बहनों की मांग का सिंदूर उजाड़ दिया था। हमने भी इसी तरह ऑपरेशन सिंदूर करके इनके दहशतगर्दों के ठिकानों को उड़ा दिया। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज। पाकिस्तान के साथ न ट्रेड होगा न टॉक। अगर बात होगी तो सिर्फ पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर की, पीओके की। और अगर पाकिस्तान ने आतंकियों को एक्सपोर्ट करना जारी रखा तो उसको पाई पाई के लिए मोहताज होना होगा। पाकिस्तान को भारत के हक का पानी नहीं मिलेगा। भारतीयों के खून से खेलना पाकिस्तान को महंगा पड़ेगा। ये भारत का संकल्प है और दुनिया की कोई ताकत हमें इस संकल्प से टिका नहीं सकती है। आज की स्पीड रोज न्यूज में बस इतना ही। मिलते हैं अगली न्यूज में।